पानी तो अभी भी गर्मी में भी है यहाँ, नहीं? पानी यहाँ गर्मी में भी है, लेकिन बरसात तो अभी ख़त्म हुआ है। वाह, नीचे देख के कहीं साला सर डायरेक्ट नहीं पहुंच जाए। हाँ, देख रहे हैं कितना मज़ा आ रहा है। 1 घंटा यहीं चिल मारेंगे। देख रहे हो, देख रहे हो नज़ारे। वाह, वहाँ कपल भी बैठा, देख रहे हैं। नज़ारे ही नज़ारे हैं, नज़ारे नज़ारे। भाई लोग नहा रहे। ये जी, जिया जी, कौन है?